हाय फ्रेंड्स, आई एम नीतीश। वेलकम टू बैक माय चैनल नीतीश क्रिएटिविटी। तो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे 6.9 फीट का ट्राइपॉड का। अगर ये ट्राइपॉड का वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें और अंत में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। चलिए।